अब तो 5 मिनट का करते हैं हम लोग तो। खाना खा क्या? खाना ने खा क्या? खाइएगा। क्या क्या नहीं खाया, 10-15 टाइप का फास्ट फूड आइटम खाया, फिर आइसक्रीम अलग से पीला, 2 बार खाना पीला है। 2 बार। एडजस्ट करना बोलते खाना को। तो मेरा भी ले लो भाई। हाँ 3-4 महिला एक साथ खाइए ना, कैसे करिए? हाँ अच्छी तो खा ले कुछ। ये भाई वीडियो क्या बना रहा है? क्या हुआ? वीडियो का है, दूसरा जगह पटाखा फूट रहा था, चलो बराती आ गया था, यहाँ खा लिए ना। पहले खा लेता ना, पहले फ्रूट्स खा लेता, पहले कॉफी पी लिया तो फ्रूट्स खा रहा है। वहाँ पूरा आइसक्रीम पे ले है, उसके बाद गरम किए कैसे हो लंबा लंबा दीजिए इसको, लंबा लेने का आदत है। हर जगह लंबा लेगा, लेगा ही लंबा। वही वाला है, ये वाला लंबा लेगा, इससे ज़्यादा मजा आएगा। राबड़ी के जगह राबड़ी बोल के दे दी, राबड़ी की जगह राबड़ी देवी दे देता। क्या और खाना है क्या? हाँ? बस पान खाना है। आई एम प्रेग्नेंट। 6 months नहीं 3 months। पेट में बच्चा है। अब खाइएगा ना? हाँ नहीं, हम पान नहीं खाते हैं। पान नहीं खाते हैं, सेम नहीं खाइएगा? नहीं खाते, खाते ही नहीं। सिंपल मीठा, सो वो कुछ मत देना, नहीं देना आप लोग के सामने नहीं गई। सिंपल मीठा आप खाइएगा? तुम ले इसको पूरा जर्दा उड़ा देगा भैया, तो मैं इधर बाइक में सूख जाएगा। तो क्या तो गाड़ी हम ही चलाएंगे। अब इनको नहीं आता चलाना भैया, घर जैसा जाए इसको मारे एकदम जुत्ता जुत्ता। आप खाइएगा? आप लीजिएगा। सोप नहीं, सोप तब खा पी के जा रहा है। दोस्त का बाप का बहन का शादी था। इसका मम्मी के साथ। इसको जितना खोला था। फाइनली हम सब निकल चुके हैं खा करके। गाइस हम लोग खाना खा के हड़िया भर के अपना निकल चुके हैं। देख सकते हैं हड़िया हम लोग का, देखिए बड़ा हुआ। एक का इधर भी है। फ्री का खाने का मजा ही अलग है। कंपनी दिए थे हम भी सब। 5 से 10 बार फास्ट फूड, उसके बाद क्या खाए थे? आइसक्रीम। हाँ फिर पहले खाना खाए थे, इसका अवार्ड मिलना चाहिए। पूरा दबा के खाए। इसका फूल